क्या आप जानते हैं हवाई जहाज में फ्यूल को उसके पंखों में ही क्यों भरा जाता है? और तो और एक एरोप्लेन को 1 किलोमीटर चलाने में कितना तेल खर्च होता है चलिए जानते हैं। आपने ऊंचाई पर उड़ते हुए हवाई जहाज के पीछे सफेद रंग की पट्टी को तो देखा होगा। तो दोस्तों, जब हवाई जहाज आसमान में उड़ रहा होता है तो उसके इंजन का तापमान 400 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा होता है और इतनी ऊंचाई पर बाहर का तापमान -40 डिग्री सेल्सियस ठंडा होता है और इसी कारण प्लेन से निकलने वाला धुआं जम जाता है। वहीं हवाई जहाज के फ्यूल को उसके पंखों में ही डाला जाता है क्योंकि प्लेन के पंख खोखले होते हैं जिसमें फ्यूल भरने के लिए काफी जगह होती है और अगर कभी प्लेन में आग भी लगती है तो वो बीच में बैठे हुए पैसेंजर से दूर रहती है। और तो और एक हवाई जहाज में केरोसिन तेल को भरा जाता है जो महज 1 किलोमीटर हवाई जहाज को चलाने में 12 लीटर खर्च हो जाता है। वीडियो पसंद आई सब्सक्राइब करें।